हेलो गाइस, तो आज हम काढ़ा बनाने जा रहे हैं जो सर्दी जुकाम बुखार के लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। एक सॉसपेन में सबसे पहले हम फुल कप पानी डालेंगे, उसमें 3 चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी के बाद हम थोड़ा सा अजवाइन को क्रश करके डालेंगे जो बुखार में बहुत ही अच्छा साबित होता है। उसके बाद से हम अदरक को क्रश करके डालेंगे जो जुकाम के लिए और गले के लिए अच्छा है। उसके बाद से इलायची, लौंग, काली मिर्च और दालचीनी को क्रश करके डालेंगे। जब उबाल अच्छे से आ जाए तो उसमें हम चाय पत्ती डालेंगे। चाय पत्ती जब कलर छोड़ दे तो हम गैस को बंद कर देंगे। देखिए अच्छे से पक चुका है। अब हम कप में इसको छान लेंगे। यह सर्दी जुकाम बुखार के लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। ऊपर से हम नींबू को भी डाल लेंगे जो स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा है। आप भी ट्राई करिए।